हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा, जो कि मुझे फेसबुक पेज पे फॉलो करते हैं उनको पता ही होगा कि ये किस चीज की अनबॉक्सिंग है। बट जो कि नए हैं, आज हम इस चैनल में अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं कॉस्मिक बाइट की तरफ से। कॉस्मिक बाइट एक इंडियन ब्रांड है, उसकी तरफ से CBGK03 ब्लैक आई वायर्ड। ये मैकेनिकल कीबोर्ड है, ये मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है। मैं आपको इसके बॉक्स के जो ऊपर फीचर्स लिखे वो दिखा देता हूँ। इसमें सबसे पहले गेम का साइन बना दिखता है हमें, यहाँ पे प्लेन पॉज का साइन है, ये USB चलता है और ये ट्रूली RGB लाइटिंग के साथ आता है। ट्रूली RGB लाइटिंग क्या होती है मैं आपको आगे बताता हूँ और आपको दिखाता भी हूँ कि ट्रूली RGB होता क्या है। हमें इसमें मिलते हैं मैकेनिकल गेमिंग ब्लू स्विचेस। दोस्तों, ब्लू स्विचेस आते हैं, ब्राउन आते हैं, ब्लैक आते हैं। ब्लू स्विचेस जो है वो एक वैल्यू फॉर मनी डिवाइस के साथ आते हैं। जैसे ब्राउन और जो ब्लैक होते हैं वो थोड़े एक्सपेंसिव मिलते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है रियल RGB बैकलाइट विद इफेक्ट्स। तो ये इफेक्ट्स और RGB ट्रूली लाइट्स क्या है ये मैं आपको सब बताऊंगा आगे। आप पूरी इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। बैक की साइड में हमें दिखा रखा है ये कीबोर्ड के बारे में, कुछ फीचर्स बता रखे हैं जो कि आप चाहे तो यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे MRP दिखा रखी है, यहाँ पे MRP लिखी है 4299। बट दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने इसको परचेज करा है सिर्फ 3099 में। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट, कॉस्मिक बाइट की ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने परचेज करा है। तो दोस्तों चलिए, बॉक्स में और साइड में कुछ नहीं है, बस बता रखा है मैं। इसको हम ओपन कर लेते हैं फटाफट। ये यहाँ पे जो इसकी टेप से सील लगी हुई है, इसको हम ब्रेक कर लेते हैं। ये हमने ब्रेक कर लिया है, इसको ओपन कर देते हैं। थोड़ा हार्ड है इसको ओपन करना, बट ओके, ये ओपन हो रहा है। सबसे पहले हमें मिलता है इसकी यूजर मैनुअल। हम इसमें इफेक्ट के बारे में सब कुछ बता रखा है। उसके बाद हमें मिलता है ये रेस्ट पैड। ये हमारे हैंड रेस्ट के लिए होता है कि जब आप कीबोर्ड यूज कर रहे हैं तो आप इसको लगा सकते हैं ताकि आपके जो हैंड है उसको रेस्ट मिल सके। ये रेड कलर में आया इसके साथ, मैं दिखा देता हूँ आपको। ये रहा इसका, इसकी क्वालिटी तो ओके है, थोड़ा प्लास्टिक का ही है। और मैं आपको ये बता सकता हूँ कि इसकी जो बॉडी है वो एल्यूमिनियम की है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ अभी। साथ में हमें एक कीज को निकालने के लिए मिला है। दोस्तों, हमने कीबोर्ड बाहर निकाल लिया है। पहले तो मैं आपको इसकी केबल दिखा देता हूँ। आप इसकी केबल देखिए, ब्रेडेड केबल के साथ आता है। उसकी क्वालिटी बहुत ही ज्यादा अच्छी है। और आप देख सकते हैं जो इसकी केबल है ये गोल्ड प्लेटेड केबल है। यहाँ पे जो हमें कनेक्टर दे रखा है ये गोल्ड प्लेटेड है, तो इसका मतलब इसकी जो कनेक्टिविटी है वो बहुत अच्छी होगी। तो हम कीबोर्ड को जरा बाहर निकाल लेते हैं। ये आप देखिए हमारा कीबोर्ड आ चुका है। वैसे तो थोड़ा हैवी कीबोर्ड है ये। पीछे की साइड हमें कॉस्मिक बाइट की ब्रांडिंग है, इसका नेम लिखा हुआ है हमें यहाँ पे दे रखा है ताकि हम हैंड रेस्ट रख सके इसे। और अब देखिए मैं इसके कीबोर्ड के बारे में बताता हूँ। पहले की बात तो ये कोई मेम्ब्रेन कीबोर्ड नहीं है, ये मैकेनिकल कीबोर्ड है। मैकेनिकल कीबोर्ड का क्या मतलब होता है, इसकी हर की के साथ एक फंक्शन है इसके साथ। ये देखिए, आप देख सकते हैं साइड में, देख सकते हैं यहाँ पे। आप ये साउंड सुन के ही बता सकते हैं कि मैकेनिकल कीबोर्ड है। देखिए, आप सुन ली। हमें यहाँ पे हर इंडिकेशन भी दे रखा है। और ये देखिए यहाँ पे ये एल्यूमिनियम बॉडी है। यहाँ पे जब देख सकते हैं ये एल्यूमिनियम है, ये कोई प्लास्टिक नहीं है, एल्यूमिनियम के साथ आया है। और अब हम बात करते हैं RGB लाइटिंग के बारे में। तो दोस्तों, अगर आपको RGB लाइटिंग देखनी है तो हमें लाइट्स ऑफ करनी पड़ेगी। तो दोस्तों चलिए लाइट ऑफ करते हैं। तो दोस्तों, ये है इसका RGB मोड, जिसमें आप देख सकते हैं कीबोर्ड पूरा लिट हो चुका है रेड लाइट से। बट इसमें सिर्फ इतना ही नहीं है, अब मैं आपको इसके सारे इफेक्ट्स और इसके सारे फीचर्स दिखाने जा रहा हूँ RGB लाइटिंग के। ये ट्रूली RGB है। दोस्तों, कुछ कीबोर्ड में क्या होता है कि जैसे ये स्पेसिफिक लाइन है, सिर्फ इसी लाइन के लिए एक रेड कलर होगा, उसके नीचे वाली लाइन के लिए ग्रीन कलर। बट इस कीबोर्ड में क्या है, स्पेशल बात क्या है इसमें, इसकी हर की में सारे कलर्स है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके फंक्शंस कैसे यूज करने हैं। आपको FN की दबा के होम बटन को प्रेस करना है और उसके बाद स्क्रॉल बटन है। आपको जैसे इसको प्रेस करेंगे इसके जो मोड्स है वो चेंज होंगे। जैसे देख सकते हैं, अब इसकी लाइटनिंग है, अब इसके कलर्स बदल रहे हैं। अब हम कलर के चेंज करते हैं, FM दबा कर होम दबाएंगे तो इसका ये कलर चेंज होने लग गए। अब उसके बाद इसका सेकंड मोड पे जाते हैं हम। ये है इसका, जैसे आपको लग रहा है ब्लैंक हो गया, बट ब्लैंक नहीं हुआ है। ये देखिए, जो आप की प्रेस करेंगे वो और उसके आसपास की कीज वो दोनों ही क्या बोलते हैं कलरफुल हो जाएगी। अब हम फिर से इसका मोड चेंज करते हैं। ये देखिए, ये पूरा रेड हो चुका है, बट जैसे आप कीज को प्रेस करेंगे इसकी जो ब्राइटनेस है वो कम हो जाएगी। उसके बाद वाला मोड देखते हैं। अभी देखिए,
इसमें क्या होगा, इसमें धीरे धीरे से लाइटिंग्स आगे पीछे होती रहेगी। अब इस मोड में ये पूरा लिट हो चुका है, इसमें जो लाइटिंग है वो ऊपर नीचे होती रहेगी, मतलब चेंज हो रही है इसमें लाइटिंग। अब हम दूसरा मोड पे आते हैं, ये है कलरफुल मोड। ये आएगा जाएगा, मतलब इसमें कलर्स डिम होंगे और ब्राइट होते रहेंगे। उसके बाद इस मोड में जो कंटिन्यूसली लाइट है वो फ्लो होती रहेगी कंटिन्यूसली। आप इसकी स्पीड कैसे चेंज कर सकते हैं, FN दबा के अगर आप एरो कीज दबाते हैं तो आपकी स्पीड धीरे कर सकते हैं, और एरो कीज दबाते ही इसकी स्पीड भी आप फास्ट कर सकते हैं। आप ऊपर नीचे वाला बटन दबा के इसकी जो ब्राइटनेस है वो कम कर सकते हैं। ये 1 पे है, ये 2 पे है और ये 3 पे आ गया। हम इसको 2 पे रखते हैं क्योंकि मेरा कैमरा इसका फोकस नहीं कर पा रहा है। उसके बाद वाला इफेक्ट देखते हैं हम, इसमें ये ऐसे ज्यादा लाइटिंग आने लग गई। उसके बाद वाले मोड में ये सिंगल लाइटिंग आती है, हर की पे लाइट आएगी। उसके बाद वाले मोड में जैसे आप की प्रेस करेंगे तो ऐसे लाइटिंग चलने लग जाएगी। उसके बाद वाले मोड में ये देखिए, उसके बाद ये मोड में जो आप की प्रेस करेंगे सिर्फ उसकी लाइट ग्लो होगी। उसके अगले मोड में ये देखिए, अब ये जो मोड है इसमें क्या होगा, इसमें प्योर लाइटनिंग आएगी। ये इसका फाइनल मोड है। उसके बाद आप इसके कलर चेंज कर सकते हैं होम बटन दबा दबा के। ये पर्पल हो गया, ये येलो हो गया, ये पिंक, ये ब्लू, ये व्हाइट, ये रेड। उसके बाद क्या होता है, आप जैसे ही इसको FN की को दबा के 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ये प्रेस करेंगे तो जो कलर्स है वो सिर्फ स्पेसिफिकली कीज के लिए हो जाएंगे। ऐसा क्यों, क्योंकि ये गेमिंग कीबोर्ड है और गेमिंग कीबोर्ड में वो कीबोर्ड स्पेसिफिक होता है। जैसे आपको कुछ गेम्स में सिर्फ WSD इन सब की जरूरत होती है, इसलिए। अब मैं आपको स्पेशल चीज दिखाता हूँ। आप साइड में देखिए इसका क्या हो रहा है। साइड में कॉस्मिक वाइट का लोगो ग्लो कर रहा है एकदम ब्लूइश में। ये दोनों साइड बना हुआ है और ये बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है देखने में। ये देखिए यहाँ पे भी है। अब मैं लाइट ऑन करता हूँ और आपके इसके कुछ फीचर्स के बारे में बताता हूँ। तो देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया मेटल बॉडी है, इसकी जो फिनिश क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है और ये जो साइड में लाइटिंग ग्लो हो रही है। अब आप देख सकते हैं साइड में, देखिए आप साइड में देख सकते हैं कि जो मैकेनिकल कीज है ये प्रॉपरली काम कर रही है। ये देखिए, अब मैं आपको इसकी की निकाल के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये लाइट जल रही है, आपको दिखा नहीं पा रहा, मैं आपको लाइट बंद कर देता हूँ 2 मिनट के लिए। ये देखिए, इसमें आप देख सकते हैं कि ये ब्लू है, जो इसकी मैकेनिकल की है वो ब्लू मैकेनिकल की है। उसके बाद मैं आपको इसके कुछ प्रोज और इसके कुछ कॉन्स बताता हूँ। दोस्तों, सबसे पहले प्रो तो इसका है, ये जो इसकी प्राइस है वो एक वैल्यू फॉर मनी प्राइस है। ये ना ही ज्यादा महंगा है और ना ही ज्यादा सस्ता है। इससे होगा कि आप लोग आम जिसको यूज करना है वो भी इसको आसानी से ले सकता है। इसका कौन क्या है, इसके जो न्यूमेरिक है, मतलब जैसे इसके नंबर्स है वो थोड़े से कंफ्यूजिंग है। मतलब अल्फाबेट जो है वो एकदम स्मूथली नहीं जो हर कीबोर्ड में दिखते हैं। इसके जैसे देख सकते हैं आप, देखिए इसे कैसे अल्फाबेट लिखे हुए हैं, थोड़े से कंफ्यूजिंग है, लेकिन आपको ऑब्वियसली आदत तो पड़ी जाएगी इसकी। उसके बाद जो है इसकी जो ग्रिप है वो बहुत ही अच्छी ग्रिप है और उसका केबल तो आपने देख ही ली है। मैं आपको इसके लॉक फीचर के बारे में बताता हूँ। आप FN दबा के विंडोज का बटन दबाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लॉक के लिए लाइट जल गई है। इससे होगा क्या, इससे आपकी जो कीज है, जैसे आप गेमिंग कर रहे हैं तो सिर्फ गेमिंग कीज ही एक्टिवेटेड रहेगी और कोई कीज में वर्क नहीं करेगी। उसके बाद जो इसका हैंड रेस्ट आएगा, ये रहा इसका हैंड रेस्ट। मैं आपको इसको लगा के दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, हमने इसका हैंड रेस्ट लगा दिया है। अब जब भी आप टाइपिंग करेंगे तो आप जो आपका हैंड है वो ऐसे ऐसे आएगा, तो इसके लिए इजी टाइपिंग हो जाएगी आपके लिए। तो आपको जो है हैंड में पेन नहीं होगा और आप इसको रिमूव भी कर सकते हैं इजीली। तो ये बहुत ही अच्छे फीचर है इसके लिए। तो दोस्तों, ये थी हमारी तरफ से अनबॉक्सिंग इस कीबोर्ड की। और आपको इस कीबोर्ड के बारे में जानना है और या फिर आपको इसको परचेस करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में जाके देख सकते हैं कि इस कीबोर्ड की क्या क्या स्पेसिफिकेशंस है। और दोस्तों, ये ट्रूली RGB कीबोर्ड है। इसमें 104 कीज है और इसमें ब्लू मैकेनिकल कीज है। और इसको कंपनी प्रॉमिस करती है कि इसकी हर की लाइफ 50 मिलियन टाइप्स की है। मतलब आप 50 मिलियन बार इस की को टाइप करेंगे तब भी ये खराब नहीं होगी। तो दोस्तों, ये तो फ्यूचर ही बताएगा कि कितना सही है कितना गलत है। बट ये कीबोर्ड जो है वो मैंने अभी खरीदा है और मैं आपको, अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका रिव्यू करूं, मतलब इसको थोड़ा यूज करूं, फिर बताऊं कि क्या मुझे अच्छा लग रहा है क्या बेकार लग रहा है, तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइए। और ये ट्रूली मैकेनिकल कीबोर्ड है, कि मेम्ब्रेन कीबोर्ड नहीं है। और अगर आपको नहीं पता कि मैकेनिकल कीबोर्ड और मेम्ब्रेन कीबोर्ड में क्या फर्क है तो वो भी मुझे कमेंट्स में बताइए। मैं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि क्या क्या डिफरेंसेस है। और मैं मैकेनिकल और मेम्ब्रेन दोनों कीबोर्ड को कंपेयर करके भी दिखाऊंगा, क्योंकि मेरे पास दोनों कीबोर्ड्स है
और ये वायरलेस नहीं है, पहले ही बता देता हूँ, इसमें वायर्ड है, यूएसबी से चलता है ये। बट जो इसकी यूएसबी केबल है वो ब्रेडेड है और जो कनेक्टर है वो गोल्ड प्लेटेड है, तो इसकी लाइफ बहुत ज्यादा अच्छी होगी। दोस्तों बस यही था इस वीडियो में। और आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा, मुझे नीचे कमेंट्स करके बताइएगा आपको इस वीडियो के बारे में क्या कहना है। और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल अनबॉक्स हेल्पर को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।